वेलकम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। आई होप आप बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, टी सीरीज़ का एक्स्ट्रा मॉडल मेरे पास 32 इंच का एक एलईडी टीवी आया है, जो कि नॉन स्मार्ट एलईडी टीवी है। और इसके अंदर जो प्रॉब्लम है दोस्तों, वॉइस की प्रॉब्लम है। वॉइस प्रॉब्लम आप ये समझेंगे कि स्पीकर चेंज कर दो और रिप्लेस कर दो, ठीक हो जाएगा, तो ये आपकी बहुत बड़ी गलती है। क्योंकि दोस्तों, ये जो टीवी है, ये एक मैकेनिक के पास है। उसने कहा कि सर मैं इसका बोर्ड बदलूंगा, मेरे पास लास्ट चांस ये है। इसके स्पीकर ओके हैं, बोर्ड में ऐसा फॉल्ट है जो कि ऑडियो नहीं आ रही है, मतलब काफ़ी सारा ब्लास्ट हुआ है। वो मुझे बता रहा था अपने मुजबानी। अब मुझे नहीं पता है उसके अंदर क्या है, मैं अभी खोल के देखूंगा। मैंने सोचा कि आपके लिए वीडियो बनाई जाए, आपको भी दिखाया जाए कि उसे रिपेयर करते कैसे करते, क्योंकि दोस्तों हमारा काम है रिपेयरिंग का, हमारा काम चेंज करने का नहीं है। तो चलिए दोस्तों, सबसे पहले मैं एलईडी टीवी को यहाँ से ऑन कर लेता हूँ। यहाँ से मैंने दोस्तों टीवी को ऑन कर लिया। दोस्तों, कुछ अच्छा सीखना चाहते हैं, नया सीखना चाहते हैं और एक्सपर्ट मैकेनिक बनना चाहते हैं, तो वीडियो को दोस्तों लास्ट तक देखना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो को लाइक कर लेना। ये देखिए AV1 पे है। और यहाँ पे देखिए दोस्तों, मैं वॉइस बढ़ा देता हूँ। ये देखिए वॉइस हमारी यहाँ पे देखिए 56% है। ठीक है, ये देखिए बढ़ा रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे देखिए कोई भी वॉइस नहीं है। ठीक है, चलिए दोस्तों, अब मैं आपको जिससे ये कनेक्ट है ना, मतलब जिस सोर्स से कनेक्ट है, जैसे कि हमारे सेटअप बॉक्स पे, उसके दिखा देता हूँ। ये देखिए 25% लास्ट है उसमें, मतलब 25 पॉइंट आवाज है, तो ये बिल्कुल फुल है। और मैं आपको दोस्तों लीड भी दिखा देना चाहता हूँ। ये देखिए, क्योंकि दोस्तों कोई धोखाधड़ी में नहीं रखते हम यहाँ पे। तो ये देखिए लीड भी काफी अच्छे से लगी हुई है, ये देखिए। ठीक है ना, ये ऑडियो की दोनों लीड लगी हुई है, ये वीडियो की लीड है, ये देख सकते हो, ये वीडियो की है। और यहाँ पे भी आप अच्छे से देख लीजिए, सेटअप बॉक्स के अंदर भी ये देखिए ऑडियो की लगी हुई है, ये देखिए काफी अच्छे से लगी हुई है। यहाँ पे ब्लू और रेड और ग्रीन वाली वीडियो की है। सेटअप बॉक्स बिल्कुल रेडी है, लीड बिल्कुल रेडी है। तो हमारी एलईडी के अंदर ही ऐसी क्या प्रॉब्लम है दोस्तों, जिस वजह से ऐसी प्रॉब्लम आ रही है। चलिए दोस्तों, खोलते हैं इसको और बिल्कुल से सीधा कर लेते हैं और आपको दिखाते हैं इसमें ऐसा क्या फॉल्ट होगा। कैमरे को रखते हैं और अभी आपको पूरा समझाते हैं। दोस्तों, वीडियो को वास्तव में दोस्तों कुछ सीखना है ना, तो पूरा देख के जाना। ठीक है, तो दोस्तों इसे हम यहाँ पे सभी इसकी लीड हटा लेते हैं और इसे यहाँ पे सभी इसके पेच हम खोल लेते हैं, जितने भी इसमें पेच लगे हैं, ऊपर की तरफ, नीचे की तरफ। और जब भी आप कोई एलईडी टीवी कोई भी आप रिपेयर कर रहे हो, तो आपका काउंटर साफ हो, या उसके नीचे कोई कपड़ा बिछा लें जो मोटा हो, या उसके नीचे से एकदम क्लीनिंग हो, मतलब ऐसा हो कि आपके पैनल को कोई भी रिस्क या दिक्कत ना आए। ठीक है ना। देखिए, ईश्वर की दुआ से आज तक हमारे साथ ऐसा नहीं हुआ, तो हम नहीं चाहते कि आपको कोई रिपेयरिंग के लिए आए तो आपको दोस्तों लेने के देने पड़ जाएं। तो दोस्तों देखिए, हमने एलईडी टीवी को ओपन कर लिया है, यहाँ से खोल लिया है। ठीक है, खोलने के बाद हम इसका बैक पैनल रख दिया है एक तरफ। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हो फिजिकली हमें एक डैमेज दिखाई दे रहा है, जो कि आपको दिखा देना चाहता हूँ। ये देखिए, यहाँ पर ये साउंड आईसी होती है सर, इस वाले बोर्ड में साउंड आईसी होती है यहाँ पे। तो यहाँ पे देखिए कितनी सारी कालस बनी हुई, यानी कि बर्न हुआ है। तो जल्दी से इसका एरिया खोल लेते हैं और अभी दिखाते हैं। जब दोस्तों ऐसी कंडीशन फंसती है कि ऐसी आईसी फूक गई, तो आपको कैसे लगानी है, कौन सी लगानी है, कैसे नंबर रखना है, ये चीज़ ध्यान रखना है। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक बने रहें और प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, जो चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, पहली बार वीडियो को देख रहे हैं। और यार आपसे एक विनती है, लाइक कर लिया करो यार, बहुत मेहनत करते हैं। और एक प्यारी सी कमेंट कर देना। तो दोस्तों आईसी के ऊपर एक हीट सिंक लगी हुई है। सबसे पहले तो इसे उतार लेते हैं, मतलब आयरन से एक छोटी सी हीट सिंक लगी हुई है, लोहे की यू टर्न सा लगा हुआ है। तो इसको हम यहाँ से उतार लेते हैं, फिर आपको दिखाते हैं क्लियरली। इसे यहाँ से सोल्डिंग हटा लेते हैं, काफ़ी ज़्यादा टाइट लगी हुई है। तो इसको ओपन कर लिया। अब देखिए दोस्तों, थोड़ा पास से ला करके दिखा देता हूँ कैमरे को। ये देखिए, तो यहाँ पे जो आईसी इतनी बुरी तरह से बर्न है कि उसमें होल हो गए हैं, बहुत सारे छेद हो गए हैं उसके अंदर, और काफ़ी ज़्यादा धुआं, मतलब बर्न के सारे प्रिंट वगैरह भी जला दिए हैं। दोस्तों रिपेयर करनी है, अब रिपेयर होने आई है, तो ऐसे तो नहीं है वापसी देनी है। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम कितना भी सफ़ा कर लें तो ये सफ़ा नहीं होगा। तो अब करेंगे क्या, देखिए आईसी को अच्छे से देख लीजिए। ये देखिए आईसी, ये साउंड आईसी है, यही हमारी साउंड आईसी होती है इसमें। ठीक है, ये इतनी बुरी तरह से बर्न हो चुकी है कि ये रिपेयर होनी पॉसिबल नहीं है। तो दोस्तों इसके आसपास के ट्रैक भी बहुत सारे ख़राब हो चुके हैं। तो जल्दी से उतार लेते हैं, हम हीटिंग मशीन से उतार लेते हैं इसको। यहाँ पे थोड़ा सा फिक्स हमने यहाँ पे पेस्ट घेरा, सोल्डिंग पेस्ट, और इसमें यहाँ से इस आईसी को हम रिमूव कर लेते हैं। दोस्तों अब इस आईसी को हम यहाँ पे नहीं लगाएंगे, नई को, और आप नई भी लगा सकते हैं। तो दोस्तों फिलहाल हमारी ये आईसी लगाने कंडीशन में नहीं है, क्योंकि वहाँ पे ट्रैक बहुत सारे गल चुके हैं और वहाँ से बर्न हो चुके हैं। लगा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन प्रॉब्लम रहेगी उसमें। आपको आईसी मिले ना मिले, लेकिन मैं तो लगा सकता हूँ, आपको मिले ना मिले, मैं आपका तरीका बता रहा हूँ। तो दोस्तों आपके लिए सिंपली सा एक छोटा सा एक मॉड्यूल आता है, वो मॉड्यूल हम इसके अंदर लगाएंगे। और वो मॉड्यूल है कौन सा, जो कि आपके स्पीकर पे बिल्कुल सूटेबल हो जाए। तो सबसे पहले तो यहाँ पे थोड़ी सी हम दोस्तों सफाई कर लेनी होगी। यहाँ पे पीसीबी क्लीनर से अच्छे से एक बार यहाँ पे क्लीन कर लेते हैं।
और फिर आपको बताते हैं वो कौन सा मॉड्यूल है ऑडियो का जो आप इसके लिए बेस्ट है। ठीक है, यहाँ पे बहुत अच्छे से साफ़ कर लेना है पीसीबी को। और जिस समय आप ये काम कर रहे हो तो आपका बोर्ड जो है प्रिंटिंग पीसीबी ये सब ऑफ होना चाहिए, कोई भी इसमें पावर सप्लाई ऑन नहीं होनी चाहिए। दोस्तों यूट्यूब पे आप पूरा यूट्यूब छान लेना, इस बात की हम गारंटी देते हैं। जिस तरह से हम 4K कैमरे से शूट करके अच्छे से समझा करके हम समझाते हैं, ऐसे कोई बना समझा दे तो गारंटी है। तो ये देखिए दोस्तों, ये एक 15+15 वाट का एक मॉड्यूल आता है मार्केट में, जो कि आसानी से मिल जाएगा, बहुत ही सस्ते प्राइस में मिल जाएगा। मैं प्राइस मेंशन नहीं करना चाहूँगा। यहाँ पे राइट, ग्राउंड और लेफ़्ट की ऑडियो इनपुट कराने के लिए है 3 तार। ठीक है, ये जो ऊपर देख रहे हैं। और यहाँ पे साइड में देखिए, आप इसे 8 वोल्ट से 24 वोल्ट माइनस प्लस वोल्टेज दे सकते हैं, यानी कि 8 से 24 वोल्ट कितनी भी दे सकते हैं, 8 से 24 वोल्ट के अंदर। यहाँ लेफ्ट राइट स्पीकर हो गए। और दूसरी तरफ से देख लिए CA3110, इसका मॉडल नंबर है CA3110 15+15 वाट। ठीक है, तो आपने देख लिया छोटा सा मॉड्यूल लगेगा, काफ़ी बेस्ट रहेगा। 12+12 वाट का स्पीकर है, 15+15 वाट का हमने ये सिस्टम लगा रहे हैं। तो अब लगाने के लिए इसको करना क्या होगा, ये जो आपका कनेक्टर है स्पीकर के जो वायर कनेक्टर है, तो इसको हमें यहाँ से कट कर लेना होगा। और जहाँ पे लेफ़्ट राइट के जो हमने तार दिखा रखे हैं भाई हमारे सर्किट में शो हो रहे हैं, वहाँ पे आपको इनको इजी तरीके से लगा देना है, प्लस का प्लस पे, माइनस का माइनस पे। अगर आज आवाज़ में आपको कोई समस्या लगती है, आवाज़ ऐसा लग रहा है थोड़ी घूम घूम सी आ रही है, तो कोई से भी एक स्पीकर के तार आप आपस में चेंज कर सकते हैं। तो दोस्तों हमें यहाँ पे वायर को छील लेना है। और इसमें दोस्तों अब दोस्तों मेन क्या चीज़ रह जाती है भाई, हम स्पीकर के वायर लगा लेंगे, सप्लाई के वायर लगा देंगे। मेन जो लेफ्ट राइट और ग्राउंड है वो कहाँ से देना है, तो इसी चीज़ को हम समझाएंगे आपको। जो बिल्कुल जीरो लेवल से काम कर रहे हैं, सीख रहे हैं, तो उस बंदे को सिखा करके चलेंगे हम ये समझ रहे हैं, जो वीडियो देख रहे हैं बिल्कुल हम ये समझ के चलते हैं कि भाई जीरो है, तो हम उसको जीरो लेवल से सिखाते हैं। तो सबसे पहले हमने ये स्पीकर और कनेक्शन दे दिए, यहाँ पे SP1 SP2 लिखा हुआ है, प्लस माइनस लगा दिए, मतलब हमने स्पीकर के कनेक्शन दे दिए। यहाँ पे बहुत सिंपल है, ये तो हर कोई कर सकता है जो कि आयरन चलाना जानता है। भाई LED TV खोल ले तो आयरन चलाना जानते ही होंगे। ठीक है, हम इतना जीरो लेवल से बताते हैं कि अगला बंदा सीख जाए। तो हमने सबसे पहले स्पीकर के कनेक्शन कर लेने हैं बहुत अच्छे से दोनों के। उसके बाद हमें सप्लाई देनी है। सप्लाई दोस्तों 12 वोल्ट 24 वोल्ट दोनों में से कोई सी भी दे सकते हैं। तो हो सके तो दोस्तों आप 12 वोल्ट दें, 24 ना दें, क्योंकि 24 वोल्ट वाली जो इस वाले कार्ड में होती है वो थोड़ी बहुत बूस्ट होती रहती है। तो 24 ना दें, क्योंकि 8 से लेके 24 वोल्ट की इसकी सहनशीलता है, तो 12 वोल्ट दें इस पर आप सिर्फ। तो हम यहाँ पे प्लस का प्लस में, माइनस का माइनस में स्पीकर के कनेक्शन ये कर देंगे। ये हमने कर दिए हैं। ठीक है, यहाँ पे सोल्डिंग मार देते हैं अच्छे से। तो सबसे पहले हमारे स्पीकर कनेक्शन यहाँ पे हो चुके हैं और आपको करना भी ऐसे ही है। तो नेक्स्ट जो इसमें काम होगा, हमें दोस्तों 12 वोल्ट देनी है इसके अंदर। 12 वोल्ट सर्किट में से आपको कहाँ से लेनी है, कैसे लेनी है, चलिए बताता हूँ। पहले हमें 2 वायर ले लेने हैं और 2 वायर यहाँ पे इस तरह के लेकर के, मतलब विपरीत कलर ले सकते हैं, अगर एक काला है तो एक लाल ले सकते हैं, मतलब कोई भी अलग अलग कलर ले सकते हैं। और प्लस और माइनस पे यहाँ पे 12 वोल्ट लगा लेंगे। ठीक है जी, तो यहाँ पे प्लस और माइनस पे 12 वोल्ट लगा, ये जो तार हैं ये हमने लगा लिए, मतलब 12 वोल्ट हम लेंगे, अभी हमने लिए नहीं है। तो फिलहाल हमने यहाँ पे 2 तार लगा ली जहाँ पे हम सप्लाई देंगे इसको। तो हमने यहाँ पे सप्लाई दे दी सिंपली। तो ये सप्लाई अब देनी कहाँ से है बोर्ड में, चलिए आपको दोस्तों दिखा देना चाहता हूँ। जो आपका मेन बोर्ड होता है इसमें 2 मेन आपके डायोड होते हैं, एक 24 वोल्ट का, एक 12 वोल्ट का। हमें पता है कौन सा 12 का है 24 का है, लेकिन फिर भी हम आपको चेक करा के दिखाएंगे। तो मेन लाइन से कनेक्ट करते हैं, मतलब मेन लाइन देते हैं LED TV के अंदर। मेन लाइन देने के बाद आपको टीवी को स्टैंड बाय से रिलीज करने की कोई ज़रूरत नहीं है। सिंपली आपको एक मल्टीमीटर लेना है, मैं आपको बता रहा हूँ। तो मल्टीमीटर की एक प्रोब आपको ग्राउंड कर देनी है, जहाँ पे इसका लोहे का एरिया, जैसे USB होता है, HDMI होता है, एंटीना का तार होता है, ये सब लोहे का जो पिन होती है ना, ये ग्राउंड पॉइंट होती हैं। तो निगेटिव प्रोब ग्राउंड पे रख लेनी है। और तो जो पहला डायोड है देखिए 12 वोल्ट आ रही है इसके बीच वाली प्रोब पे, पिन पे यानी कि। और जो दूसरे वाला डायोड है वहाँ पे पर है, उस पर भी 24 आएगी, वहाँ पे देखिए ग्राउंड है ट्रांसफार्मर के अंदर, SM ट्रांसफार्मर जो बीच वाली पिन ग्राउंड होती है उसकी। तो हमें क्या करना है, एक ग्राउंड से और एक 12 वोल्ट से हमें लाइन उठा लेनी है। तो ये जो हमने यहाँ पे 2 तार लिए थे मॉड्यूल के अंदर जो लगाए थे अभी, ग्रे कलर का और ब्लैक कलर का, तो ग्रे कलर के को हम दोस्तों यहाँ पे प्लस मान लेंगे और ब्लैक वाले को हमने यहाँ पे माइनस मान लिया है। तो जो ग्राउंड है हम USB वाले पोर्ट के कोने पे लगा रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ से माइनस देंगे और डायोड से यहाँ से 12 वोल्ट की जहाँ आ रही थी यहाँ से प्लस देंगे। तो प्लस का प्लस पे लगाते हैं, माइनस का माइनस पे। जिस समय ये काम कर रहे हैं उस समय अपना LED TV ऑफ कर लेना। तो हमने LED TV ऑफ कर दिया है।
तो ये हमने माइनस कनेक्ट कर दिया यहाँ पे, ठीक है। अब प्लस कनेक्ट कर लेते हैं यहाँ पे, ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे हम प्लस कनेक्ट कर लेते हैं, तो प्लस कनेक्ट हो गया सिंपली। तो माइनस प्लस यहाँ पे पावर सप्लाई इसके अंदर चली गई। तो एक बार देखिए दोस्तों, देख सकते हैं ये हमारी 12 वोल्ट कनेक्ट हो गई। प्लस माइनस बहुत सिंपल है, जूम करके अच्छे से दिखा रहा हूँ। अब मेन पॉइंट हमारा लेफ्ट राइट कहाँ से देनी है, ये टॉपिक बहुत बंदों के उसमें आता है। तो हमने ये 3 तार लगा ली सबसे पहले इसके अंदर, मतलब यहाँ पे सिर्फ सोल्डिंग कर ली, मेन बोर्ड में नहीं करी है। तो मेन बोर्ड में जो दोस्तों सोल्डिंग करनी है, पहले ग्राउंड वाले पॉइंट की सोल्डिंग कर लेते हैं, यानी कि जो बीच वाला तार है, बीच वाला तार ग्राउंड है, साइड साइड के लेफ्ट राइट है। अब ये चीज़ आपको बहुत ध्यान से देखनी है। अब मैं आपको एक छोटी सी ट्रिक बताता हूँ। आपको कोई भी 100 किलो ओम्स तक की एक रेजिस्टेंस लेनी है, 1K से लेकर 100 किलो ओम्स तक की कोई भी एक रेजिस्टेंस लेनी है आपको। और जो लेफ्ट और राइट के जो पॉइंट हैं, ये लेफ्ट और राइट के जो पॉइंट है, मेरी बात को ध्यान से सुनना है, जो नए मैकेनिक खासकर, जो लेफ्ट और राइट के जो मॉड्यूल के अंदर से पॉइंट आए हैं, ये 2 तार जो बचे हैं, भाई ग्राउंड तो हमने कनेक्ट कर दिया कहीं भी, जो लेफ्ट राइट के पॉइंट है, इन पे आपको कोई भी एक रेजिस्टेंस लगा लेनी है। तो 10K की, 1K की, यानी कि 1K से 100K की, तो कोई भी एक रेजिस्टेंस ले लेनी है आपको, कोई भी एक रेजिस्टेंस, कोई भी वैल्यू की, ठीक है ना, 1K से 100K की। तो मैं 10K की एक रेजिस्टेंस लूँगा, उस रेजिस्टेंस से एक वायर को कनेक्ट करूंगा एक लेग से। ध्यान देना, जैसे मैं करूंगा एक लेग से कनेक्ट करेंगे। और एलईडी टीवी को यहाँ पे इस समय पे हमें ऑन करना होगा, याद रहे एलईडी टीवी को ऑन करना है, पावर लाइन देनी है और स्टैंड बाय से रिलीज भी करना है। और इसमें ऑडियो वीडियो सिग्नल दे करके आपको आवाज़ भी बढ़ानी है, जैसे आवाज़ मतलब बढ़ी हुई है सेटअप बॉक्स से, ऐसी बढ़ा के रखनी है। मतलब पूरा टीवी ऑन होना चाहिए, जैसे प्रॉपर आप टीवी देखते हैं। तो टीवी ऑन करने के बाद ये जो आईसी जहाँ पे लगी हुई थी, वहाँ पे पावर सप्लाई की भी पिने हैं, ऑडियो की भी पिने हैं, इनेबल पिने भी हैं। तो भाई अगर हमने मॉड्यूल डायरेक्ट वहाँ पे लगा दिया तुक्का फिट करके, वैसे तो हमें पता है कहाँ पे लगना है, 1 सेकंड में लगा देंगे, लेकिन आपके समझ में नहीं आएगा। हम एक यूनिक ऐसा तरीका बताएंगे जो आप एक बार में ही सेट बिठा लो कि भाई यहाँ भी यहाँ लगना है। तो हमने यहाँ पे ऑडियो वीडियो ये सब कनेक्ट कर दी है और एलईडी टीवी को स्टैंड बाय से रिलीज कर दिया है और एलईडी टीवी को ऑन कर दिया है। और इसके अंदर 12 वोल्ट मॉड्यूल के अंदर आ चुके हैं और अब हमारा सारा सिस्टम ऑन है। आवाज़ आने के लिए अब हमें करना क्या है, एक 10K की रेजिस्टेंस लेनी है। 10K की रेजिस्टेंस या तो लेफ्ट या राइट किसी भी एक पॉइंट पे आप लगा के छोड़ देनी है, ठीक है ना। तो यहाँ पे देखिए, ये देखिए ऑडियो आ रही है दोनों साइड पे, तो कोई भी एक साइड पकड़ लो, ठीक है, कोई भी एक साइड पकड़ लो। भाई स्पीकर तो दोनों तरफ बजेगा, कोई भी एक साइड पकड़ लो। इसमें रेजिस्टेंस लगानी है 10K की। तो इस 10K की रेजिस्टेंस को लगा करके जिधर से ऑडियो आ रही है वहाँ सारी पिनों पे छुआ के देखना है, जिस पे आपको बजता है उस पे छोड़ दो। क्योंकि रेजिस्टेंस लगाने का मैटर क्या है, रेजिस्टेंस हम क्यों लगा रहे हैं, डायरेक्ट क्यों नहीं चेक कर सकते, क्योंकि अगर मॉड्यूल के अंदर किसी वजह से 12 वोल्ट वाले पॉइंट पर टच होगी तो मॉड्यूल हमारा फूक जाएगा, नाश हो जाएगा। उससे आपका बोर्ड भी डैमेज हो सकता है, मॉड्यूल भी खराब हो सकता है, दिक्कत आ सकती है। तो अब हमने देखिए 10K की एक रेजिस्टेंस ली। अब हमें करना क्या है, ये आईसी के जितने भी पॉइंट है सारे, इस पे हमें घुमा देना है सारी पिनों पे। वैसे उर्ली तरफ के जो प्रोसेसर आईसी की तरफ जो हमारे पॉइंट है यही है। तो अब थोड़ा ध्यान से सुनना, बहुत ध्यान से देखना। तो इस रेजिस्टेंस को पकड़ करके चलती लाइन में आपको इस तरह से पिनों पे घुमाना है। ये देखिए, जौन सी पिन पे आवाज़ आए उस पर छोड़ देना है आपको। तो ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए, मतलब इसके आसपास के जो कैपेसिटर लगे हुए हैं ये छोटे छोटे बहुत ही पास में जो है, ये देखिए आएगी, कोई ना कोई एक पे ज़रूर आएगी, ठीक है। किसी वजह से ऐसा होता है कि किसी पर आई नहीं रही, बिल्कुल ही प्रोसेसर आई से ही आपकी ऑडियो ख़त्म हो गई, तो HDMI की ऑडियो देख लो और ऑडियो वीडियो की ऑडियो देख लो, वहाँ से डायरेक्ट कर सकते हैं। पर जो जेन्युइन है, हर चीज़ से ऑडियो आए, जैसे मतलब काम प्रॉपर ओरिजिनल में हो रहा था, तो वो तरीका यही है। इस रेजिस्टेंस को आपको इस तरह से घुमा के देखना है, सारे रेजिस्टेंस आईसी पे देखिए, जहाँ पे प्रॉपर आवाज़ आए वहाँ छोड़ना है। ये देखिए, ये देखिए इस तरह से, ये देखिए, ये देखिए यहाँ पे आ रही है, ये देखिए, बहुत गौर से देखें, सुनिए, ये देखिए, ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर आवाज़ आ रही है, कोई दिक्कत नहीं है, ये देखिए, ठीक है ना। यहाँ पे लास्ट वाले जो 2 कैपेसिटर हैं इस पर बिल्कुल क्लियर आ रही है। अभी जूम करके दिखा देंगे, पास से बेफिक्र रहिए। ये देखिए मेरे भाई, ये देखिए, देखिए प्रॉपर देख लीजिए, ये देखिए, ठीक है ना।
तो यहाँ पे जो लास्ट वाले 2 कैपेसिटर हैं यहाँ पे बिल्कुल प्रॉपर अच्छे तरीके से आवाज़ आ रही है। तो अब हम क्या करें, कैमरे को रखते हैं, तो इसी पे दोस्तों अब हम सोल्डरिंग करते हैं। और एलईडी टीवी को हमने फिलहाल बंद कर दिया है। एलईडी टीवी को बंद करने के बाद इस कैपेसिटर पे आप डायरेक्ट लगा सकते हैं। अब हमारा ये कंफर्म हो गया कि भाई हमारी यहीं पे लगनी है, अब कहीं और नहीं लगनी। तो हमारा ये कंफर्म हो गया कि ये वायर यहीं लगेंगे। तो लेफ्ट का भी एक कैपेसिटर यहीं मिल गया, राइट का भी एक कैपेसिटर मिल गया। और अब देखिए दोस्तों, दोनों तार लगा दिए हैं। तार ये फटे ना वटे ना, तो दोस्तों ग्लू गेट सकते हैं चारों तरफ, ये ऐसे आराम से इसे इसी तरह से पैक कर सकते हैं। तो दोस्तों देखिए, बहुत अच्छे से वायर लग चुके हैं, कोई दिक्कत नहीं है। जहाँ लगने थे वहीं लगा दिया। अब हमने रेजिस्टेंस हटा दी। हो सके तो आप लगे रहने तो कोई दिक्कत नहीं है, हटाना चाहो तो हटा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हमारा देखिए दोस्तों, इस तरह से आपको ट्रैक ढूंढने हैं लेफ्ट राइट के। तो ये दोस्तों तरीका आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बता देना। चलिए दोस्तों, आगे आपको चला के दिखाते हैं। दोस्तों फाइनली हमने रिपेयर कर दी है। देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे, और इसका लेफ्ट राइट जो यहाँ पे पॉइंट पाया, यहाँ पे पाया कोने पे, ठीक है। हमें पता था, लेकिन हमने आपको टेस्टिंग के लिए समझाया तो 12 वोल्टेज दे दी। और अभी देखिए कंप्लीटली सेटअप को करते हैं यहाँ पे ऑन। तो यहाँ से एलईडी टीवी कर दिया ऑन। और बहुत से गलती क्या करते हैं, ऑडियो वीडियो के पीछे ही लगा देते हैं, तो एलईडी ऑन होते मतलब ऑन होने से पहले ही वो बजने लग जाती है, तो वो चीज़ गलत है। तो मैं अब आपको दोस्तों यहाँ पे स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ, मतलब जैसे प्रॉपर काम करती है ना ओरिजिनल, ऐसे ही काम करेगी। तो स्टैंड बाय से रिलीज हुई और इसमें ऑडियो वीडियो लगी हुई है, तो आवाज़ आ जानी चाहिए। तो टी सीरीज वगैरह लिखा आएगा जो भी आता है, ये देखिए आवाज़ आने लगी है, ठीक है ना। अभी हम चेंज करते हैं, ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए स्पीकर यही बज रहे हैं, आप देख सकते हो। ये देखिए, ये देखिए, और कहीं और कनेक्ट करता हूँ, ये देखिए, ठीक है। हमारे पूरे बराबर एकदम ऐसे ही चल रहा है जैसा चलना चाहिए, प्रॉपर कोई भी दिक्कत नहीं है, एकदम फिनिशिंग के साथ। ये देखिए बंद करके चलाता हूँ, बंद किया, दोबारा ऑन किया। और अब देखिए दोस्तों, मैं यहाँ से स्टैंड बाय से रिलीज करूँगा और ये देखिए दोस्तों अभी ऑन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ से स्टैंड बाय से रिलीज करता हूँ, तो 6 सेकंड बाद पेयर होता है। तो स्टैंड बाय से रिलीज किया और इसमें अभी ये साउंड आ जाएगा। तो दोस्तों आपको ये तरीका कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बता देना। वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना, दोस्तों शेयर कर देना। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो थी, ये देखिए, ठीक है। और इसके लिए सूटेबल है दोस्तों, 12-12 वाट के स्पीकर है, 15-15 वाट का हमने यहाँ पे चैनल लगा दिया है। और ये देख सकते हो CA 21 या 3110, ये आपको ऑनलाइन मिल जाएगा, ऑफलाइन आराम से मिल जाएगा, बहुत काफ़ी सस्ते प्राइस में मिल जाएगा। और आपका एलईडी टीवी इस तरह से आप रिपेयर कर सकते हो। प्लीज़ सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।